नमस्कार दोस्तों। आज हम जो वीडियो बनाने जा रहे हैं उसमें PX100 विद सप्रेसर कितना आवाज करती है और बिना सप्रेसर के कितना आवाज करती है। तो पहले हम एक शॉट लेंगे PX100 से बिना सप्रेसर के। आप देख सकते हैं इसमें 200 बार तक फिल किया हुआ है और ये शॉट हम विथ पैलेट चलाएंगे। इसमें एक पैलेट पड़ा हुआ है, तो बिना सप्रेसर के कितना आवाज करती है। और आपने सुना कि बिना सप्रेसर के काफी लाउड साउंड आता है। और अब इसको चलाएंगे PX100 को जिसमें सप्रेसर लगा हुआ है। आप देख सकते हैं ये भी लगभग 200 बार तक फिल है, थोड़ा बहुत कम हो सकती है। और एक पैलेट लोड कर दिया है। तो दोनों में आपको आवाज में, दोनों एयर गन्स की आवाज में काफी अंतर समझ में आया होगा। तो बस आज का वीडियो इतना ही था। धन्यवाद। एयर गन्स बहुत ही अच्छे वेपन्स होते हैं, बहुत ही एक्यूरेट भी होते हैं और पावर भी होती है इनमें। तो इनका इस्तेमाल अच्छे से देख दाख कर पूरी होशियारी के साथ करें, किसी को भी हम इंजर्ड कर सकते हैं। और ये एयर गन बिल्कुल ब्रांड न्यू है, ओनली 400 शॉट चले हैं। ये 4 सेल है, किसी को लेना हो। एयर गन, स्कोप और इसका एक कैसर कंपनी का हैंड पंप है। दोनों बिल्कुल सभी चीज न्यू कंडीशन में है। यदि किसी को चाहिए हो तो प्लीज कमेंट करें। धन्यवाद। दोनों एयर गन से एक एक शॉट चल लेंगे विद सप्रेसर और विदाउट सप्रेसर। तो पहले विदाउट सप्रेसर, अब विद सप्रेसर। तो दोनों में की आवाज में कितना फर्क पड़ता है आप समझ सकते हैं। धन्यवाद।